प्रकाश जी, आपके लिए बहुत प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा ना। खास आपके लिए शायरी को बनाया है जी। चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। प्रकाश जी, लोग कहते हैं कि इश्क इतना मत करो कि हुस्न पर सवार हो जाए। प्रकाश जी, लोग कहते हैं कि इश्क इतना मत करो कि हुस्न पर सवार हो जाए, और हम कहते हैं कि इश्क इतना करो कि पत्थर दिल को भी तुझसे प्यार हो जाए। पत्थर दिल को भी तुझसे प्यार हो जाए। आई लव यू प्रकाश जी।